أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو معكم أينما كنتم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ہر انسان کے اندر اللہ رب العزت نے خیر کا مادہ بھی رکھا ہے اور شر کا مادہ بھی رکھا ہے. نیک صحبت مل جائے تو اس بندے پر خیر غالب آ جاتی ہے, بری صحبت مل جائے تو اس بندے پہ شر غالب آ جاتا ہے. ہر مومن کے دل کی یہ تمنا ہوتی ہے لیکن اس نیک بننے کے راستے میں کچھ رکاوٹیں ہوتی ہیں. کچھ رکاوٹیں تو انسانوں کی طرف سے ہوتی ہیں, مگر ہم نے دیکھا ہے کہ انسانوں کی طرف سے دین کے راستے میں اگر کوئی رکاوٹیں ہوں تو ان کو جلدی انسان برداشت کر جاتا ہے, کسی کی مخالفت کی پرواہ نہیں کرتا, ملامت کرنے والوں کی ملامت کا لحاظ نہیں کرتا. یہ مجاہدہ آسانی سے برداشت کر لیتا ہے. کتنے نوجوان ہیں گھروں میں جن کو تانے سننے کو ملتے ہیں, کتنی نوجوان بچیاں جو پردہ کرتی ہیں ان کو قریب کی لڑکیوں کے مختلف قسم کے فکرے سننے پڑتے ہیں, مگر یہ مجاہدے برداشت کرنے آسان تھے. جس نے نیک بننے کا دل میں عزم کر لیا وہ ایسی باتوں سے جلدی رستے سے ہٹتا نہیں ہے, حتیٰ کہ کئی مرتبہ ماں باپ راستے ہٹانے کے لیے بہت اونچے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں. ایک نوجوان نے چہرے پہ سنت سجائی تو ماں نے اسے خط لکھا کہ تم جلدی داڑھی منڈاؤ اور اپنی اصلی شکل میں واپس آؤ. ایک اور نوجوان نے چہرے پہ سنت سجائی تو ماں نے باقاعدہ گھر کے اندر پلاننگ بنائی. جب بچہ آیا تو بھائیوں نے اس کو پکڑ کے لٹا دیا. ماں کے کہنے پر اس کے باپ نے کینچی اٹھائی اور ایک سائڈ کی داڑھی کو کاٹ دیا. یہ سب کلمہ گو ہیں. آدھی داڑھی کو کاٹ کے اس نے چھوڑ دیا کہ اب بقی آدھی تو خود منڈائے گا. وہ سالک اسی حالت میں اس عاجز کے پاس آیا, رو رہا تھا. میں نے اسے تسلی دی. اللہ تعالیٰ کی شان کہ اس کے دل میں اتنی ہمت تھی, کہنے لگا انہوں نے کاٹی, یہ ان کا ظلم تھا, میں اس کو ہاتھ نہیں لگاؤں. میرے محبوب نے فرمایا واعف اللحا, داڑھی کو معاف کر دو, تو میں نے اسے معاف کر. چنانچہ کچھ عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ کی شان کہ کٹے ہوئے بال بڑھتے گئے, دو چار مہینے اس کو ذرا پریشانی سی ہوئی اور اس کے بعد پھر خوبصورت داڑھی سے چہرہ سج گیا. تو تجربے یہ میں بات آئی کہ بندے کی اپنی نیت ہو کام کرنے کی, جو رکاوٹیں دوسروں کی طرف سے ہوتی ہیں وہ برداشت کر جاتے ہیں. یہ مجاہدہ آسان ہے. مصیبت اس وقت کھڑی ہوتی ہے کہ جب یہ مخالفت اندر سے شروع ہو جاتی ہے. کہتے ہیں
घर का भेदी लंका ढाए। इंसान का नफ्स भी उसका भेदी है, उसको पता है कि इंसान की कमजोरी कहां कहां है, तो वो फिर उसकी कमजोरी वाले रास्ते से उस पर हमला करवाता है। इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे घर में एक आदमी हो जो चोर के साथ मिल जाए और चोर को घर के अंदर नकब लगाने और चोरी करने का वक्त मौका तरीका बताए। अब जब घर के अंदर का इंसान बता रहा है कि इस मौके पे लोग सोते हैं, इस पे जागते हैं, इस पे करीब होते हैं, करीब नहीं होते, फलां फलां जगह पर कीमती चीज़ें पड़ी हैं, तो इन तमाम मालूमात के बाद चोर के लिए चोरी करनी कितनी आसान होती है। यही इंसान के नफ्स का मामला है कि नफ्स शैतान के साथ मिलकर इंसान से गुनाह करवाता है। इसलिए नफ्स का ये मामला इतना मजबूत है कि आदमी के लिए इसके वार से बचना मुसीबत हो जाता है। चुनाचे नौजवान गुनाहों से तंग होता है, अपने दिल में नादिम होता है, शर्मिंदा होता है, चाहता है कि मैं नेकी की जिंदगी गुजारूं, मगर फिर नफ्स के सामने आजिज होता है, नफ्स पे उसका काबू नहीं होता। उसका नफ्स क्या, वो ऐसे जैसे माचिस की तीली, माचिस की तीली के अंदर आग मौजूद होती है, बस उसको रगड़ लड़ने की देर है, वो जाग जाती है। तो इंसान का नफ्स भी ऐसे है। तो इंसान का मामला भी ऐसे कि नफ्स की खबासत तो होती है, जरा उसको मौका महल की रगड़ लगी और बंदे का वुजू टूटा। चुनाचे जिनकी बदनजरी की आदत है, बस उनके सामने गैर महरम के गुजरने की देर है, अभी नियत करेंगे कि हम नहीं देखेंगे, और जब सामने से कोई गुजरेगा तो आंख पे काबू नहीं। जिसको गुस्से में आने की आदत है, जरा सी बीवी बच्चों की तरफ से कोई मामले में ऊंच नीच बात देखी, उसी वक्त गुस्सा भड़क जाए। या कहीं आते जाते रास्ता क्रॉस करते हुए दूसरे साइकिल मोटर वाले ने या कार वाले ने कोई बात गुस्से में कर दी कि जरा भाई देखा करो चलाते हुए, गुस्से में आ गया। जिसकी नियत में अमानत कम होती है, उसको माल पैसा आगे पीछे करने का मौका मिल जाए, वो वैसा गुनाह कर लेगा। तो जैसा मौका फौरन नफ्स वैसा गुनाह करने पे आमादा हो जाता है। उस मौके पर नफ्स को काबू में रखना और उसको शरीयत की लगाम डालना, ये मर्द लोगों का काम होता है। लेकिन अक्सर गुनाह या तो गुस्से की वजह से होते हैं या शहवत की वजह से होते हैं। हजरत थानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि या तो गुनाह जाह की वजह से होते हैं या फिर गुनाह बाह की वजह से होते हैं। शहवत कुव्वत बाह। जाह का मतलब मनसब, बड़ा बनना, तकब्बुर, उजब, वो सब एक ही लाइन की चीजें हैं। या तो गुनाह जाह की वजह से होते हैं या फिर गुनाह बाह की वजह से होते हैं। दोनों तरह के गुनाहों से इंसान कैसे बचे, इसके लिए नौजवान बड़े फिक्रमंद होते हैं, रोते भी हैं,
तन्हाइयों में दुआ भी मांगते हैं, गुनाह कर बैठते हैं, अपने रब को मनाते भी हैं, अपने मशायख के पास भी जाते हैं। ये एक ऐसा मसला है कि जिसका कोई ना कोई वाज़े हल सामने होना चाहिए। शरीयत ने इसका एक बेहतरीन और खूबसूरत हल पेश किया है। थोड़ी सी मशक अगर वो बंदा कर ले तो यूं समझें कि नफ्स को लगाम डालना उसके लिए आसान हो जाता है। मशायख उज़्ज़ाम इसी एक नुक्ते पर मेहनत करवाते हैं, और वो क्या है, तबीयत के अंदर इस्तेहज़ार का पैदा करना, अल्लाह मेरे साथ है, मुझे देख रहा है, मैं अल्लाह ताला से कहीं छुप नहीं सकता। मशायख चिश्त इसके लिए सबक बताते हैं, अल्लाह हाजरी, अल्लाह नाजरी, अल्लाह माई। हमारे मशायख नक्शबंद अर्जमंद वो सबक देते हैं जिसको कहते हैं हुवा माकुम अइनमा कुंतुम। मगर इस सबक तक पहुंचने से पहले कुछ पहले प्राइमरी क्लासें पढ़नी पड़ती हैं, तो ये 16वां सबक है। इसलिए मशायख ने फरमाया कि जो 16वां सबक कर लेता है वो वलायत के सुगरा का मकाम पा लेता है। तो गोया सबक तो एक ही हुआ सब सिलसिले के अंदर, तरीक़ेकार मुख्तलिफ है। तो मकसूद सब मशायख का एक ही है कि बंदे के दिल में ये एहसास पैदा कर देना, मैं हर वक्त अल्लाह ताला के सामने हूं, अल्लाह ताला मुझे देखते हैं, मेरी हकीकत उनके सामने खुली है। अल्लाह ताला से हया आ जाए बंदे के अंदर। हदीस पाक में भी फरमाया गया, इस्तहयु बिल्लाह हक्कल हया, अल्लाह ताला से हया करो जैसा हया करने का हक है। ये अल्लाह ताला से हया ये बंदे के अंदर पैदा हो जाए तो उसको समझें कि ईमान कामिल की चाशनी नसीब हो जाए। तो अल्लाह ताला की माइयत का इल्म तो सबको हासिल है कि अल्लाह हमारे साथ है, मगर इसका इस्तेहज़ार वो किसी किसी को हासिल होता है। इस्तेहज़ार कहते हैं कि ये ख्याल हर वक्त जहन में दिमाग में रहे कि मैं अल्लाह ताला के सामने, जब ये ख्याल रहेगा तो बंदा गुनाह नहीं करेगा। बाहर मुल्कों में हमने देखा कि बहुत बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर्स होते हैं, एक एक मोहल्ले से भी बड़े, बंदा चल चल के थक जाए और सब चीजें वहां ओपन पड़ी होती हैं, मगर कोई बंदा चोरी नहीं करता। जरूरी नहीं कि वहां मुसलमान होते हैं, अक्सरियत कुफार की होती है, ऐसे लोगों की होती है जो रब को भी नहीं मानते, कम्युनिस्ट होते हैं, मगर चोरी कोई नहीं करता। उसकी वजह क्या है कि उन लोगों ने वीडियो कैमरे लगाए होते हैं और एक कमरे में सिक्योरिटी वाले हर बंदे को कैमरे की स्क्रीन पे देख रहे होते हैं ये कर क्या रहा है। कोई अगर किसी चीज को उठाकर जेब में डालता है तो उनको कैमरे से फौरन पता चल जाता है। इससे पहले कि वो बंदा गेट से बाहर निकले वो सिक्योरिटी वाले उसको पकड़ लेते हैं, क्योंकि लोगों के जहन में ये एहसास होता है कि हमें कोई देखने वाला देख रहा है। काफिर हैं, खुदा को नहीं मानते, मगर चीज को हाथ कोई नहीं लगाए। यही जगह कि जहां लोग इतने ईमानदारी का इजहार करते हैं, एक मर्तबा 5 मिनट के लिए
लाइट ऑफ हो गई तो 5 मिनट में लाखों डॉलर की चीजें वहां से गायब हो गई। क्या वजह थी? कि लोगों को पता चल गया कि जो हमें बैठे देख रहे थे अब वो देख नहीं सकते। यहां से एक बात सामने आई कि जब बंदे के दिल में ये एहसास हो ना कि कोई मुझे देख रहा है, वो फिर कोई बुरी हरकत नहीं करता। क्या आपने नहीं देखा कि अगर कोई छोटा बच्चा भी देख रहा हो ना किसी को, तो दूसरा बंदा चोरी करने से घबराएगा, बच्चा देख रहा है। फोहश हरकत करने से घबराएगा, ये बच्चा देख रहा है। तो गोया दूसरे के देखने का इतना असर होता है। हमारे मशायख ने एक बेहतरीन चीज दिलों में यह बिठाई कि तुम अपने दिलों में इस्तेहजार पैदा करो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें देखते हैं। एक साहब के साथ जाना था कहीं जल्दी और वो तेज भगा रहे थे। एक जगह स्टॉप साइन आया, वहां पर रुकना होता है और फिर आगे जाना होता है। इतनी जल्दी के बावजूद उसने वहां ब्रेक लगाई, स्पीड कम की, फिर आगे चला। पूछा कि भाई आपको तो बड़ी जल्दी थी, यहां रुक के फिर आगे चले। कहने लगा जी इस साइन पर आमतौर पर पुलिस वाला एक खड़ा होता है और जो बंदा यहां आकर न रुके उसको टिकट दे देता है। तो इन वाकयात से क्या चीज सामने आती है कि जब ये एहसास हो कि कोई हमें देख रहा है, हम किसी की नजर में हैं, तो फिर बंदा गुनाह करने से अपने आप को बचा लेता है। फिर नफ्स जुर्रत नहीं करता। नफ्स जुर्रत उस वक्त करता है जब बंदा महसूस करता है कि बस मुझे देखने वाला कोई है। तो नफ्स की खबासत का तोड़ शरीयत ने पेश किया कि अपने जहन में अल्लाह ताला की माइयत का इस्तेहजार पैदा कर। मखलूक तो कहीं देखती है कहीं नहीं देखती, वीडियो कैमरे कमरों में हैं बाहर नहीं, मगर अल्लाह ताला को बंदे को हर जगह देखते हैं। वो पहाड़ की चोटी पे हो, समुंदर की गहराइयों में हो, यहां कहीं भी हो, अगर ये एहसास दिल में है कि अल्लाह ताला मुझे देखते हैं, तो बंदा फिर हर जगह गुनाहों से बचने की कोशिश करे। अब एक मिसाल पर जरा गौर कीजिए। अमेरिका की एक रियासत कैलिफोर्निया है, जो वहां के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड है सऊदी अरब के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड एक ही जैसा है। जितनी उनकी आबादी इतनी उस मुल्क की आबादी, जितना इधर का रकबा उतना उधर का रकबा, बहुत मिलती जुलती बातें हैं आपस में। लेकिन चोरी से बचने के लिए कैलिफोर्निया में $1 बिलियन हर साल खर्च किए जाते हैं और सऊदी अरब में चोरी से बचने के लिए लाखों डॉलर भी खर्च करने की जरूरत नहीं होती। क्या वजह है? बुनियादी फर्क यह कि वहां लोग पुलिस और कैमरे के जोर पे लोगों को चोरी से हटाते हैं और यहां अल्लाह ताला का खौफ और जो सजा है इस्लाम की उसके कायम होने के डर से लोग चोरी से बचते। चुनाचे नमाज का वक्त हुआ, सऊदी अरब में हमने देखा कि लोग मक्का मुकरमा मदीना मुनव्वरा चादर ऐसे थोड़ी सी डाल देते हैं, हर चीज खुली होती है और नमाज के लिए चले जाते। तो दीन इस्लाम ने जो हल पेश किया वो सबसे बेहतरीन हल है।
कि इंसान के जहन में यह बात बिठा दी जाए कि मैं अल्लाह ताला के सामने, वो मुझे देखते हैं। जब हम किसी सालिक को यह सबक देते हैं कि वकूफ कल्बी का ख्याल रखो, तो वकूफ कल्बी की बेहतरीन सूरत हाल यही कि मैं अल्लाह ताला के सामने हूं, अल्लाह की तरफ ध्यान रखना है। इसलिए हमारे मशायख ने फरमाया कि वकूफ कल्बी अल्लाह ताला तक पहुंचने का चोर दरवाजा है। यानी जिस तरह पहले वक्त के बादशाह बड़े बड़े महल बनवाते थे, लेकिन एक खुफिया दरवाजा ऐसा रखते थे कि अगर दुश्मन हमला भी करे और पकड़ने की कोशिश भी करे तो वो खुफिया दरवाजे से महल से निकल के चले जाएं। वो खुफिया दरवाजा महल से निकलने का सबसे छोटा दरवाजा, शॉर्ट रास्ता होता था, तो उसको चोर दरवाजा कहा जाता था। तो ये वकूफ कल्बी अल्लाह ताला तक पहुंचने का चोर दरवाजा है। और अक्सर ये देखा गया कि हमारे बच्चे जो जिक्र और सलूक सीखना भी चाहते हैं, वो वकूफ कल्बी का ख्याल नहीं करते। भाई जब हम वो मेहनत ही नहीं कर रहे कि जिससे कि हमें वो कैफियत मिलनी थी, तो फिर इस बात का क्या गिला कि बैठ हुए साल हो गया मेरी हालत नहीं बदली। हालत तो बदलेगी ना जब मामूलात करेंगे, शिफा तो होगी जब दवाई खाएंगे। एक मरीज दवाई नहीं खाता तो वो सेहतमंद होने का शिकवा क्या करे भाई। ये जो मामूलात बताए जाते हैं ये रूहानी नुस्खा, रूहानी शिफा पाने का तरीका होता है। इसलिए वकूफ कल्बी का लिहाज बहुत ज्यादा रखने की जरूरत है। हर वक्त ये एहसास रहे अल्लाह ताला मुझे देखते हैं, मैं अल्लाह ताला के सामने हूं। इससे इंसान फिर बड़े बड़े गुनाहों से बच जाता है। जब ये एहसास हो कि मेरे कंधों पर फरिश्ते हैं, इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन क़ियामन कातिबीन यालमूना मा तफ़अलून, जानते हैं जो तुम करते हो, लिख रहे हैं, तो आदमी कोई भी बेहुदा हरकत नहीं करेगा जब उसको यह एहसास होगा कि यह लिखी जाए। इस बुनियादी नुक्ते पर अगर आज हम मेहनत कर लें तो हमारे लिए खलवत में और जलवत में गुनाहों से बचना आसान होगा। खलवत में और जलवत में यानी तन्हाई में और महफिल में गुनाहों से बचना आसान हो जाए। इंसान मखलूक की वजह से नहीं बचेगा बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के डर की वजह से गुनाहों से बचेगा। चुनाचे कितने ऐसे वाकयात हैं जिनसे पता चलता है कि मशायख ने इस मैयत के सबक पर खूब मेहनत करवाई। हजरत शेख शाहबुद्दीन सुरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में बहाउद्दीन जकरिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह पहुंचे। हजरत ने 3 दिन के बाद खिलाफत दे दी। जब खिलाफत दे दी तो दूसरे लोगों ने जो पुराने वहां रहते थे उन्होंने कहा कि हजरत ये बड़ा खुश नसीब है, नेमत मिल गई इसको, निस्बत मिल गई इसको, और इशारों इशारों में महसूस ही होता था कि गैरों के लिए फूल हैं बल्कि समर भी, बादे सदा कुछ तो इधर भी। तो हजरत ने महसूस कर लिया कि भाई ये अंदर अंदर महसूस कर रहे हैं कि हम पर हजरत की तवज्जो नहीं हुई। कोई 15 साल से है, कोई 20 साल से है, कोई 10 साल से है, और ये आया और 3 दिन के बाद निस्बत की बशारत लेके जा रहा है। तो हजरत ने दिल में इरादा कर लिया कि इन लोगों को मसला समझा दूं।
अगले दिन मेहमानों के लिए खाना बनना था तो कुछ मुर्गियां दिवानी थी। हजरत ने वो जो तीन चार बड़े बड़े ऐसे हजरात थे ना, उनको एक मुर्गी बमाए छुरी दी और कहा जी कि इसको ऐसी जगह दिबा करके लाओ जहां कोई ना देखे। किसी ने दीवार के ओट में, किसी ने दरख्त के ओट में बकरी मुर्गी दिबा की और वापस आ गई। काफी देर के बाद बाहुद्दीन तकरिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए और रो रहे थे, मुर्गी हाथों में जिंदा पकड़ी हुई थी। हजरत ने फरमाया भाई आपने मुर्गी भी दिबा नहीं की, रो भी रहे। कहने लगे हजरत आपने हुक्म दिया था कि मुर्गी को ऐसी जगह दिबा करना जहां कोई ना देखता हो, मैं जहां भी गया मेरा परवरदिगार मुझे हर जगह देख रहा था। हजरत ने फिर बाकी लोगों को समझाया कि देखो तुम्हारी और इसकी सोच में यह फर्क है। तो यह कैफियत अगर कोई भी बंदा पैदा कर ले कि मैं हर वक्त अल्लाह ताला के सामने हूं, तो निस्बत की बशारत तो मेरे को तो देर ही नहीं लगती। लेकिन अपने दिलों में झांक के देखें क्या हमारी यह हालत है। हम सिर्फ मखलूक से जब दरवाजे बंद कर लेते हैं हम समझते हैं कि अब हमें देखने वाला शायद कोई नहीं। तो इस कैफियत को हासिल करने के लिए जितनी हम मेहनत कर सकें उतनी हमें करनी चाहिए। इधर से इसरार, उधर से इनकार। जब बहुत ज्यादा इसने मोहब्बत प्यार की बात करने की कोशिश की, उसने गुस्से में आके कहा कि जहन्नमी मैं तेरी शक्ल भी देखना नहीं चाहती। अब गुस्से में तो वह बात कर गई तो बादशाह को भी गुस्सा आया। उसने कहा अच्छा अगर मैं जहन्नमी तो फिर तुझे मेरी तरफ से तीन तलाक। रात गुजर गई, जरा दोनों के दिमाग ठंडे हुए। अब बादशाह को भी सोच कि इतनी खूबसूरत मेरी बीवी है कि लाखों में नहीं मिलती और मेरे दिल में इसने बड़ा घर बना लिया है तो मेरे लिए जुदा होना मुश्किल। और बीवी ने भी सोचा कि ये जितनी कारें बहारें हैं ये सब इसकी वजह से हैं, इसने महल से निकाल दिया तो मुझे कौन पूछेगा। अब दोनों तरफ से ना जरा तबीयतों में नरमी थी कि हम अगर किसी तरफ मिलके से रह सकें तो बहुत अच्छी बात है। तो बीवी ने कहा जी कि तलाक वाकई हुई या नहीं। खामिन ने कहा कि मुझे पूछना पड़ेगा क्योंकि मैंने मशरूत तलाक दी है। उलमा से रजू किया, उलमा हैरान के भाई हम फतवा कैसे दें। शर्त यह थी कि अगर मैं जहन्नमी तो तुझे तलाक। अब फैसला कौन करे भाई, कौन भाई का लाल है जो ये कहे कि फलां जहन्नमी है या नहीं है, कौन मकबूल है कौन मरदूद है। बेखबर क्या खबर तुझको क्या कौन है, कौन मकबूल है कौन मरदूद है। बेखबर क्या खबर तुझको क्या कौन है, जब तुलेंगे अमल सबके मीजान पर तब खुलेगा कि खोटा खरा कौन है। तो उससे पहले तो कोई कुछ नहीं कह सकता। अब मुफ्ती हजरात फतवा देने से घबराए। अब यह बात जंगल की आग की तरह पूरे मुल्क में फैल गई। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह को किसी ने यह वाक्य सुनाया, फरमाने लगे कि हां मैं इसका जवाब दे सकता हूं। बादशाह को पता चला तो उसने उलमा भेजे और हजरत को महल में बुलाया। बड़े उलमा की वहां मजलिस थी। इमाम शाफी ने कहा जवान उलमर थे वो भी आ गए। बादशाह ने मसला बताया, फरमान लगे मैं जवाब दे सकता हूं। उसने कहा आप दे। फरमान लगे कि इससे पहले मुझे तन्हाई में आपसे आपकी जिंदगी के बारे में कुछ पूछना पड़ेगा। उसने कहा ठीक। चुनाचे उसने तखलिए का बंदोबस्त कर दिया। इमाम साहब ने फरमाया कि बादशाह सलामत मुझे आप कोई ऐसा जिंदगी का वाकया सुनाएं
कि आप गुनाहे कबीरा करने पर कुदरत रखते हो, मौका हो आप चाहें तो कर सकते हो, मगर अल्लाह ताला के खौफ की वजह से उस गुनाह से आप बच गए। बादशाह सोचता रहा, कहने लगा हां, एक दफा वाकया पेश आया। क्या वाकया पेश आया? कहने लगा कि मैं कुछ जल्दी फारिग हो गया अपने कामों से, तो मैंने सोचा कि चलो मैं जाके जरा रिलैक्स करता हूं, आराम करता हूं। मैं अपनी ख्वाबगाह में जल्दी आ गया मामूल से पहले। जैसे मैं दरवाजे से दाखिल हुआ तो मैंने देखा कि एक जवान उम्र लड़की खादिमा महल की, वो मेरे कमरे में कोई चीजें संवार रही थी, कोई काम कर रही थी। जब उस पर मेरी नजर पड़ी ना तो उसका हुस्न जमाल मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने वो दरवाजा कुंडी लगाकर बंद कर दिया। जब मैं कुंडी लगा के बंद करके उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ तो वो लड़की समझ गई कि बादशाह की नीयत ठीक नहीं है। तो जब उसने मुझे अपने करीब आते देखा तो दूर से कहने लगी, या मलिक इत्तकुल्लाह, ओ बादशाह अल्लाह से डर। कहने लगी, उसने जो ये लफ्ज कहा ना अल्लाह से डर, मेरे दिल पर इस लफ्ज का इतना असर हुआ कि मैंने कुंडी खोली और उसको जाने दिया। अगर मैं ख्वाहिशात में मगलूब होके उसके साथ बुराई करने का फैसला कर लेता तो मुझे कोई नहीं रोकने वाला था, मगर अल्लाह का खौफ गालिब आया और मैंने गुनाह का इरादा तर्क कर दिया। बस ये वाकया मेरे जिंदगी में पेश आया। जब उन्होंने ये वाकया सुनाया तो इमाम साहब ने फतवा दिया कि इस शख्स की बीवी को तलाक वाकई नहीं हुई। अब उलमा सब कहने लगे, जी कि आपने कैसे फतवा दे दिया, आप कौन होते हैं जन्नत और जहन्नम के दुनिया में फैसले करने वाले? तो जब इतने उलमा ने सवाल पूछे तो इमाम साहब ने जवाब दिया कि यह फतवा मैंने नहीं दिया, कुरान मजीद में यह फतवा परवरदिगार ने खुद अता फरमाया। उन्होंने कहा कुरान मजीद में कहां लिखा? तो उन्होंने कुरान मजीद की आयत पढ़ी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, वअम्मा मन खौफ मकाम रब्बी, और जो अपने रब के सामने खड़े होने से डर गया, वनहन नफ्सा अनिल हवा, और उसने अपने नफ्स को ख्वाहिशात में पड़ने से बचा लिया, फइन्नल जन्नत हियल मावा, बस उस शख्स का ठिकाना जन्नत है। तो अगर हम दिल में अल्लाह ताला के सामने पेश होने से डरेंगे और गुनाहों से बचेंगे तो फिर हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की पसंदीदा जगह जन्नत में दाखला नसीब हो जाए। अल्लाह ताला से दुआएं भी मांगनी चाहिए कि हमें यह कैफियत नसीब हो जाए, क्योंकि उस दिन अल्लाह ताला के सामने की पेशी कोई छोटा सा मसला नहीं है। मशहूर वाकया है कि मिकरान का बादशाह मोहम्मद शाह शिकार खेलने गया, उसके पुलिस वालों ने किसी बुढ़िया की गाय जिबा करके उसको पका के गोश्त बना के खा लिया, बुढ़िया को पैसे भी ना दिए। अब वो परेशान, किसी ने उसको मशवरा दिया कि बादशाह ने परसों वापस जाने और रास्ते में दरिया है और उसके पुल से इसने गुजरने, तो वहां पहुंच जा और बादशाह को अपना वाकया सुना देना। बुढ़िया वहां पहुंच गई। जब मोहम्मद शाह गुजरने लगा तो बुढ़िया ने उसकी सवारी की लगाम पकड़ ली। उसने कहा, अम्मा क्या हुआ, क्यों रोका है सवारी को? वो कहने लगी, मोहम्मद शाह तेरा मेरा एक मुकदमा है, तेरा मेरा एक मुकदमा है, मैं इतना पूछना चाहती हूं कि इस पुल पे उसका फैसला करना चाहता है या पुल सिरात पे उसका फैसला करना चाहता है? कहते हैं ये अल्फाज उस बुढ़िया ने कहे तो बादशाह को तो पसीने आ गए, नीचे उतरा, उससे बात पूछी, 70 गायों की कीमत उसको अदा करके फिर माफी मांगी, अम्मा माफ कर देना, मैं पुल से रात पे मुकदमे का फैसला नहीं कर सकता, मैं वहां मुकदमे का सामना नहीं कर सकता। मेरे दोस्तों, हमारे कितने आपस के मामलात हैं, अगर ये पुल से रात पे खोले गए तो फिर हमारा क्या था? कभी हमने सोचा? हम जो दूसरों के दिल दुखाते हैं जरा सी बात पे,
इसका एहसास भी नहीं करते कि किसी का दिल दुखा है या नहीं, ये भी नहीं पता चलता। जबान से ऐसे अल्फाज कह देते हैं कि जो दूसरे पे बोहतान होते हैं। अगर हक वालों ने पुल से रात पे हमसे मुकाबला मुतालबा कर लिया तो हमारा क्या बनेगा? वो दिन तो बड़ा अजीब दिन होगा। उसकी शिद्दत से हमारे अकाबिर डरा करते थे, रोया करते थे, माफियां मांगा करते थे अल्लाह से। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में लिखते हैं कि उस दिन की सख्ती का आलम इतना होगा कि अल्लाह ताला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पूछेंगे, अअंत कुलता, क्या तूने ये कहा था कि मुझे और मेरी मां को माबूद बना लो? ईसाइयों के झूठ का मामला खुलेगा। सिर्फ पूछेंगे, हालांकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नहीं कहा होगा और अल्लाह ताला जानते हैं कि उन्होंने नहीं कहा, लेकिन जब ईसाइयों के कहने पर कि जी हमें तो हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने कहा था ऐसा करो, हमने किया, तो अल्लाह ताला उनके बारे में ईसा अलैहिस्सलाम से पूछेंगे, अअंत कुलता, क्या आपने ये कहा था? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला उनसे इतना पूछेंगे तो उन पर अल्लाह ताला की इतनी हैबत तारी होगी कि जिस तरह बंदे को पानी का पसीना आ जाता है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खून का पसीना आ जाएगा। जिस्म के हर जर्र नस से खून का कतरा बाहर निकल आएगा, इतनी हैबत उन पर तारी हो जाएगी। तो जब अंबियाए कराम भी छरकते होंगे तो उस दिन फिर हमारा क्या हाल होगा? मेरे दोस्तों, आज किसी को कमीना कह देना आसान, जलील कह देना आसान, बेईमान कह देना आसान। अगर कल क्यामत के दिन अल्लाह ताला ने फरमा दिया पुल सिरात पर कि पहले साबित करो कि ये बेईमान था या नहीं, तब गुजर सकोगे, तो हमारा क्या बने? तुमने इसको कमीना क्यों कहा था? तुमने जलील क्यों कहा था? जबान चलानी तो बड़ी आसान है, मगर क्यामत के दिन इसका जवाब देना यह बहुत मुश्किल काम। उस दिन हम खड़े होंगे और फिर हक लेने वाले हक भी माफ नहीं करेंगे। आज वक्त है इन गुनाहों को बख्शवाने का। आज हालत यह है कि जब बंदा फौत हो जाता है ना, तो जनाजे पे ऐलान करते हैं, भाई अगर किसी के दिल दुखाया हो, ज्यादती की हो, तो भाई माफ कर दो। पहली बात तो यह कि अगर वो औरत है जिसका जनाजा है, तो उस औरत ने जिनका दिल दुखाया क्या वो जनाजे में आए हुए होंगे? और दूसरी बात कि उसने दिल तो दुखाया औरतों के, और औरतें जनाजे में होती नहीं, इस ऐलान का क्या फायदा भाई? ये तो एक रस्मी सी बात है। तो बजाय इसके कि मरने के बाद हमारे ऐलान हो भाई माफ कर दो, अच्छा भाई जिसका दिल दुखा वो ऐलान सुन के भी अगर दिल में कहे कि मैंने माफ नहीं करना, तो फिर क्या? आज वक्त है जीते जागते अपने गुनाहों की माफी दूसरों से मांगने। हम आज क्यों आदत नहीं बनाते दूसरों से माफी मांगने? हम जब किसी से मिलें, बातचीत हो, तो हम कहें भाई मैं कमजोर हूं, अगर कोई आपका हक मेरे ऊपर आता हो, अल्लाह के लिए आप उस हक को माफ कर दें। आज लोग आसानी से माफ भी कर देंगे और ये मामलात सुलझ भी जाएंगे। हमने लेन देन का मामला या किसी का दिल दुखाने का मामला, कोई भी ऐसा मामला है, उसको अपनी जिंदगी में पूरी करने की कोशिश करें। बाद में कोई नहीं माफ करेगा, हर बंदा अपने हक का मुतालबा करेगा। इसलिए इसमें कोई हर्ज नहीं। खामिन समझते हैं मैंने बीवी पर जुल्म किया तो आज उससे माफी मांगनी आसान है। बीवी समझती है मैंने खामिन की नाफरमानी जान जान के की, आज खामिन से माफी मांगनी आसान है। औलाद समझती है हमने मां बाप को खिलाफ शरा तरीके से नाराज किया, आज माफी मांगनी आसान। जिंदगी में अपने मामलात को समेट लीजिए, अगर ये खाते कल क्यामत के दिन खुल गए तो पता नहीं हमारा क्या बने। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम जानते हो कि फकीर कौन है? सहाबा ने कहा कि जिसके पास कुछ ना हो। फरमाया वो है जो बहुत नेकियां लेकर क्यामत के दिन आएगा, मगर किसी को जबान से दुख दिया, किसी को हाथ से दुख पहुंचाया, किसी की गीबत की, किसी पे बोहतान लगाया, किसी के बारे में बदगुमानी दिल में रखी, कीना दिल में रखा,
अब ये सब हक लेने वाले उससे हक का मुतालबा करेंगे तो इसकी नेकियां उन लोगों में तकसीम कर दी जाएंगी। अभी हक लेने वाले और भी होंगे और वो कहेंगे अल्लाह हमें हक दिलवाइए, अल्लाह ताला उनके गुनाह उनसे लेकर इस बंदे के सर पे डाल देंगे। तो फरमाया कि पहाड़ों जैसी नेकियां दिल में लेके आया होगा लेकिन मामलत की सफाई ना होने की वजह से नेकियां देनी पड़ जाएंगी, गुनाहों के पहाड़ सर पर होंगे। फरमाया हकीकत में तो फकीर ये शख्स है। आज हमें चाहिए हम इसका ख्याल करें। हमारे अकाबिर अल्लाह अकबर उनकी तो सोच ही कुछ और होती थी। जिनाचे एक बुजुर्ग थे, नौजवान उनके थैला छीन के भाग गया, थोड़ी दूर गया कि उसकी बिनाई दायल हो गई, जैसे आंख के आगे अंधेरा आ जाता है। अब रोने बैठ गया, लोगों ने पूछा क्यों रोते हो, कहने लगा कि मैंने एक आदमी का थैला छीना, उसकी बददुआ की होगी, इस वजह से मेरी बेनाई चली गई, मुझे उसके पास ले जाओ मैं माफी मांगू। लोग उनके पास लेके आए, भाई माफ कर दे। वो कहने लगे कि मैंने तो उसी वक्त ही माफ कर दिया था। ये रोए कि जी आप मुझे माफ कर दें। वो फरमाए भाई मैंने तो तुम्हें माफ उसी वक्त कर दिया था। अभी अजीब सी बात, तो किसी ने पूछा जी इसने तो आपका थैला छीना, रकम लेके भागा, आप कहते हैं कि मैंने इसको माफ कर दिया, तो ये क्या मामला। वो फरमाने लगे मुझे ख्याल आ गया था। क्या ख्याल आया? कहने लगा कि मैंने उलमा से ये सुना है कि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया क़यामत के दिन अल्लाह ताला लोगों से हिसाब किताब लेंगे, जब तक मेरी उम्मत का हिसाब मुकम्मल नहीं हो जाएगा मैं उस वक्त तक जन्नत में नहीं दाखिल होऊंगा। मुझे ये ख्याल आया ये नौजवान मेरी थैला लेके भाग गया, अगर मैंने माफ ना किया तो क्यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने ये मुकदमा पेश होगा, और जितनी देर इस मुकदमे के फैसले होने में लगेगी मेरे आका को उतनी देर जन्नत में जाने का इंतजार करना पड़ जाए। मैंने माफ कर दिया, ना ये मुकदमा पेश हो ना मेरे आका को जन्नत में जाने में देर लगे। काश कि हमारी भी सोच ऐसी होती। हम तो आज अल्लाह के बंदों के लिए वबाले जान बने हुए, मिलजुल के रहने का तरीका नहीं आता। घर में देखो तो एक दूसरे के साथ नहीं बनती, जमात में देखो तो एक दूसरे के साथ नहीं बनती। या अल्लाह सीख तो आपने बकरियों और छतरों के बनाए, इंसानों के सीख भी अजीब होते हैं, यहां देखो सीख फंसा लेते हैं। समझ नहीं आती कि आखिरत का खौफ दिल में क्यों नहीं है। इसके बारे में बदगुमानी, उसके बारे में बदगुमानी, इससे हम नहीं मिलके रह सकते, उससे मिलके नहीं रह सकते। याद रखना आज हम अपने मामलात को सीधा नहीं करेंगे अपनी मुसल्ले की इबादतों के बावजूद क़यामत के दिन अल्लाह के सामने पकड़े जाएंगे। ये मामूली बातें नहीं है, ये तस्बीह के कस्बी और मामलात में कोई एहसास ही नहीं, किसी के साथ मिलके रहना उनको नाता ही नहीं। जरा तवज्जो फरमाइए, इनकी वजह से क़यामत के दिन इंसान को मुश्किल वक्त पेश आ जाएगा, और वो दिन ऐसे कि जिस दिन इंसान के सामने मुश्किल होगी और क़यामत के खौफ की वजह से इंसान का पीता पानी हो रहा। सामने इरशाद फरमाया, जरा तवज्जो से बात सुनिएगा कि बात मुकम्मल करते हैं। नबी सामने फरमाया कि उस वक्त लोग क़यामत के दिन अपने गुनाहों के बकदर पसीने में होंगे, पसीने में होंगे, किसी का टखनों तक, किसी का घुटनों तक, किसी का कमर तक, किसी का उसकी गर्दन तक, जितने गुनाह उतना पसीना। और इस पसीने में यानी उनका जितना जिस्म होगा, वो जैसे पानी में कोई चीज उबलती है, आलू उबलता है, उनका जिस्म पसीने की वजह से उबल रहा होगा, इतना गर्म पसीना होगा। लोग तंग होंगे, अर्ज करेंगे कि हम इस तंगी से, सख्ती से कहीं बच जाएं। चुनाते आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, इनकार फरमा देंगे। नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, माजरत कर देंगे। इब्राहिम खलीलुल्लाह के पास जाएंगे, माजरत कर देंगे। मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, माजरत कर देंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, वो भी उधर पेश कर देंगे। बिल आखिर सारी इंसानियत नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होगी। ए अल्लाह के महबूब, आप अल्लाह रब्बुल इज्जत से अर्ज कीजिए हिसाब किताब शुरू हो, कम अज कम इस सख्ती से तो हमें निजात मिले
जिसमें हम इस वक्त खड़े हैं। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब सारी इंसानियत मुझे कहेगी, अल्लाह ताला मुझे एक बुलंद जगह जिसको मकाम महमूद कहते हैं वहां जाने की तौफीक देंगे, और वहां जाकर मैं अल्लाह ताला के सामने सजदा करूंगा और अपने रब की ऐसी तारीफ में बयान करूंगा ना पहले किसी ने की होगी ना बाद में कोई ऐसी तारीफ करेगा। मैं सजदे में तारीफें करते करते रोना शुरू कर दूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे, मेरे महबूब आप दुनिया में भी सजदों में रोया करते थे, आज इस वक्त भी आप मुझे सामने रो रहे हैं। सजदे से सर उठाइए, सल तोड़ता आप जो मांगेंगे मैं आज मेरे महबूब तुम्हें अता कर दूंगा। नबी साहब फरमाते हैं मैं सर उठा के अर्ज करूंगा, अल्लाह अपने बंदों का हिसाब ले लीजिए। अल्लाह ताला फरमाएंगे अच्छा किसी को हिसाब के लिए पेश कर दीजिए। तो नबी अलैहिस्सलाम उस वक्त ही ना सिद्दीक अकबर को आगे करेंगे, सिद्दीक अकबर घबराएंगे और अर्ज करेंगे अल्लाह के महबूब ने 40-38 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया, 63 साल की उम्र में मेरी वफात हो गई, तो मेरा ज्यादा अरसा तो इस्लाम से पहले का है, आप किसी और को पेश कर दीजिए जिसकी सारी जिंदगी इस्लाम में गुजरी हो, मैं इस काबिल कहा। सिद्दीक अकबर घबराएंगे, अल्लाह के महबूब फरमाएंगे कि सिद्दीक तुम्हें इस वक्त आगे बढ़ता होगा, तुम ही मेरे साथी हो, अल्लाह के हुजूर हिसाब के लिए पेश हो जाओ। हदीस पाक में आते हैं सिद्दीक अकबर आका के हुक्म पर कदम बढ़ाएंगे मगर वहां जाकर सजदे में पड़ जाएंगे और रोना शुरू कर देंगे, ऐ मालिक मैं हिसाब के काबिल नहीं। अल्लाह ताला फरमाएंगे ओ मेरे अबू बकर, मेरे महबूब के यारे गार, तू भी मेरे सामने सजदे में आके रो रहा है, तूने तो मेरे महबूब पर इतने एहसान किए कि मेरे महबूब ने अपनी जिंदगी में कह दिया अल्लाह मैंने सबके एहसान आपके बदले दे दिए, अबू बकर के एहसान का बदला क्यामत के दिन अल्लाह देगा। ओ सिद्दीक आज तो तेरे एहसान का बदला चुकाने का दिन है, क्यों रोते हो, सजदे से सर उठाओ, वाला तौब पर यरदा, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको भी राजी फरमाएंगे। सुभान अल्लाह, ये कैसी हस्तियां हैं जो इतने अच्छे नामे आमाल लेकर आएंगी और अल्लाह रब्बुल इज्जत का गुस्सा भी जो है उनको देखकर अल्लाह की रहमत में बदल जाएगा। अल्लाह ताला हमें क़यामत के उस दिन के हिसाब से महफूज फरमाए और हमें अपने मकबूल बंदों में शामिल फरमा ले। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।